पंजाब में लगातार बारिश ने हालात बेहद खतरनाक बना दिए हैं। 7 जिले बाढ़ की चपेट में हैं। इस बीच सेना ने राहत और बचाव अभियान तेज कर दिया है। रेस्क्यू के दौरान सेना का हेलीकॉप्टर एक जर्जर बिल्डिंग की छत पर उतरा ताकि फंसे हुए लोगों को सुरक्षित निकाला जा सके। लेकिन जैसे ही हेलीकॉप्टर ने उड़ान भरी, बिल्डिंग का अगला हिस्सा अचानक धराशायी हो गया और पानी में समा गया। गनीमत रही कि समय रहते लोग बचा लिए गए, वरना ये हादसा और भी बड़ा हो सकता था। पंजाब में बाढ़ का संकट लगातार गहराता जा रहा है और सेना व प्रशासन पूरी ताकत से राहत कार्य में जुटे हुए हैं।